हाय गाइस, वेलकम बैक एक और वीडियो में। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज कुछ ज़बरदस्त होने वाला है। आज पहला दिन है हमारा चैलेंज का। भी आपको पता भी चल जाए क्या चैलेंज होगा। थोड़ा सा लग रही है आपको वीडियो में, बताएं कमेंट में। घर का कुछ काम हो चुका है, खा पी लिया है, घर का थोड़ा काम करा है और आपको भी दिखाते हैं क्या काम है घर वाला। और फिर चलते हैं जिम में और चैलेंज भी बताते हैं आपको क्या होगा। तो गाइस अब पहुँच चुके शिकारपुर गाँव में। भैंस देखने आ रहे हैं यहाँ पर। पहले वाली बेच दी थी, अब आपको भी दिखाते हैं कौन सी भैंस है। पहले वाले में ज़्यादा दिक्कत हो रखी थी इसलिए। ये भैंस देखने के लिए आए आज। पहले वाली बेचती थी तो फिर ज़्यादा खराब रहती थी, दूध भी थोड़ा कम था। बॉडी बनानी है तो फिर दूध तो चाहिएगा, आपको पता है। बताना आपको कैसी लगी भैंस। फिर भी दार चेक करने लगे हैं। अब देखते हैं आगे, पसंद आएगी तो लेते हैं। जिम में आ चुके हैं, अब थोड़ी बहुत रेस मारिए, थोड़ी बहुत पीटी करेंगे, फिर आपको थोड़ी बॉडी दिखाएंगे। फिर एक्सरसाइज के बाद बॉडी दिखाएंगे और कुछ एक्सरसाइज दिखाएंगे। आज कौन सी एक्सरसाइज मारेंगे। चैलेंज होगा हमारा 100 डेज का। सिंगल एक दिन में बस सिंगल ही ट्रेन करेंगे एक्सरसाइज 100 डेज। और उसके बाद फिर चैलेंज लेंगे हम एक और। कुछ बच्चों को रहता है, जब मेरे जैसे बिगिनर होते हैं उसको भी रहता है सिंगल मसल मारे या डबल मसल मारे। इसमें आपको पता चल जाएगा इफेक्ट कितना हुआ। रेस मार लिया तो पीटी कर लेते हैं, फिर जस्ट एक्सरसाइज मारेंगे आज। आप थोड़ी बहुत पीटी कर चुकी है, फिर आपको बॉडी दिखाते हैं हम। और ऐसे तो बॉडी दिखाएंगे नहीं, यूट्यूब पे आ गया है थोड़ा इंटरेस्टिंग वैसे आप बॉडी दिखाएंगे। ये अब तक की फिजिक है, 3-4 महीने हो चुके हैं जिम छोड़े। फिर अब 100 डेज ले चुका है, थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन भी दिखाएंगे आपको। और सिंगल मसल में कितना इफेक्ट होता है। सिंगल मसल मारेंगे एक दिन में, ये देखो अपनी। अच्छा ऐसे भी अब बाद में कंडीशन दिखाएंगे। अब तक की जो आप वीडियो देख रहे थे ये भाई शूट कर रहा था। ये भाई भी आज जिम में आ चुका है। इस भाई की अब तक ये कंडीशन है। देखो और रेटिंग करो कमेंट में आप। पहले एक्सरसाइज हम चेस्ट की मारेंगे और इसके 3 सेट लगाएंगे हम। अब साइड लगाना चाहते हैं। सेकंड एक्सरसाइज लेफ्ट प्रेस मारेंगे और इसके 3 सेट मारेंगे। सेकंड सेट लेफ्ट प्रेस। थर्ड सेट बेंच प्रेस का। दो एक्सरसाइज राइट से मार ली है, 2 डंबल से हो गई है एक्सरसाइज। फोर्थ एक्सरसाइज हो गई, थर्ड एक्सरसाइज। 2 एक्सरसाइज राइट से हो गई है, 2 एक्सरसाइज डंबल से होगी। अब ये थर्ड एक्सरसाइज है डंबल्स के साथ।
थर्ड एक्सरसाइज सेकंड सेट। ये हमारा थर्ड सेट। फोर्थ एक्सरसाइज फर्स्ट साइड। मेरा नाम आसमान की बात है से इस नाम से मैं बोलती हूँ। अब हमारे सारे फोर्थ एक्सरसाइज किया बस फोर्थ एक्सरसाइज सेकंड सेट। एक्सरसाइज हो चुकी है कंप्लीट। अब आपको दिखाते हैं बॉडी, ऐसे बॉडी थोड़ी दिखाएंगे थोड़ी स्टाइलिंग में। आज चले मेरा पहला दिन था। कितनी बॉडी है 3-4 घंटे बहुत छोटे आपको दिखाते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रात में चैलेंज। सिंगल मसल होगा ट्रेन में एक दिन में बस, और कुछ भी नहीं होगा। आप पहुंच चुके घर पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड लाइक सब्सक्राइब। बाय बाय।